दोस्तों आज का एक्सपेरिमेंट ये 5 वोल्ट एलईडी के साथ होने वाला है, जो कि नया मॉडल का ये एलईडी है, 5 वोल्ट से रन करता है। तो इसमें हम करेंगे ये कि छोटे छोटे एलईडी है इसके अंदर, तो इसके ऊपरी परत को हम हटा लेंगे इसमें से, और ये रबर का रहता है ऊपर का। और इसमें बहुत ही छोटा छोटा सा जो है एलईडी हमको दिख रहा है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा एकदम छोटा छोटा डॉट जो दिख रहा है वही एलईडी है। तो अब यहाँ पर इसको हम जला करके देखेंगे पहले जलता है कि नहीं जलता है। तो यहाँ पे जितना देर सब ख़राब हो चुका है, एक एलईडी मात्र ग्लो कर रहा है। तो उसको जब हम हाथ की मदद से साफ़ करके देखेंगे और उसके बाद से ये ग्लो करता है कि नहीं करता है। तो अभी तो कर रहा है, तो चलिए इसको हाथ की मदद से हम साफ़ करते हैं। साफ़ कर लिए। अब यहाँ पे जब ग्लो करते हैं तो ये नहीं जल रहा है, इसका मतलब ये एलईडी थोड़ा भी लगे